जल संरक्षण के लिए पोखरे के पुनर्निर्माण व सुंदरीकरण को लेकर नगर निगम प्रशासन ने उठाए हैं कई ठोस कदम। इसी क्रम में आज महापौर ने नगर निगम स्थित पोखरे का निरीक्षण किया और पुनर्निर्माण कार्य की धीमी गति पर नाराजगी जताई। गोरखपुर की महापौर डॉक्टर सत्या पांडे द्वारा नगर निगम स्थित पोखरे के सौंदर्यीकरण कार्य का नगर निगम अधिकारियों के साथ निरीक्षण के दौरान पाया गया कि पूर्व में दिए गए निर्देश क्रम में कार्यों में काफी शिथिलता बरती गई है, जिस पर अधिशासी अभियंता श्री वीसी पटेल, अवर अभियंता नरदेश्वर पांडे, अवनीश भारती को कड़ी फटकार लगाई कि मेरे निर्देश देने के बाद भी आप लोगों द्वारा अभी तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं किया गया है। साथ ही यह भी निर्देशित किया गया कि 1 से 2 दिन के अंदर पोखरे के अंदर मिट्टी भराई का कार्य पूर्ण कर लिया जाए, जिससे वर्षा जल का संरक्षण हो सके। ये पाइप का लेके नीचे करके डाउन कराइए। सब सर्विस कटवा दिया जाता है, वहाँ उसका काम बना के ये सकते हैं। पर यहाँ पे मिट्टी चाहिए, वहाँ से चिकनी मिट्टी कहाँ नहीं थी वो भी मैंने दिखा दिया। हाँ, 4 डंपल भुर्रा मिट्टी आ गया है इसमें मिट्टी पोखरे में। वो जो वहाँ गया था आपके पास जेसीबी और डंपर, उसमें लदवा के लाने। गैंग से क्या मतलब आपको? गैंग के लिए नहीं, मेड भी कोई काम करने का आदत ही नहीं है ना, या केवल नौटंकी करने की आदत है। घूमेंगे कहीं वहाँ हर चीज के लोग के लिए फाइल चाहिए, हर चीज के लिए देखा चाहिए, हर चीज का 1 से 14 एस्टिमेट चाहिए। ये नौटंकी बना के रखे। जल संरक्षण में आज नहीं पहल होने जा रही है, ये बहुत कई सालों से ये नगर निगम पूरी तरह से इसके लिए लगा है, क्योंकि आप देखते होंगे कि 3 तरफ से ये नदियों के बीच में बसा हुआ शहर है और यहाँ पर ही वाटर लेवल धीरे धीरे बहुत तेज़ी से अब नीचे की तरफ चलता चला जा रहा है। तो एक दिन ये भी आएगा कि नदी किनारे रहने वाला ये महानगर भी शुद्ध पेयजल से वंचित हो जाएगा। इसके लिए हमें लोगों को जगाना होगा और इसी अभियान के तहत मैंने आग्रह किया, आपके चैनल के माध्यम से भी आम जनमानस से मेरा आग्रह है कि वो लोग अपने घर के आसपास ऐसी व्यवस्था करें कि जो बरसात का पानी है वो वहीं पर संचय होके और वहाँ के वाटर लेवल को बढ़ाए और आसपास जो कुएं हैं, पोखरे हैं, उन्हें पूर्णता के सफाई के साथ उसको जीवंत करें। और एक आग्रह, पॉलीथीन मुक्त महानगर बनाने की हमारा जो आग्रह है, उसके लिए मैंने प्रदेश सरकार से आग्रह किया था, तो उस पर तो एक कानून बन गया। लेकिन मेरा आग्रह कि पॉलीथीन से अपने पूरे परिवार, पूरे क्षेत्र, पूरे समाज को दूर रखें और इस धरती को बचाएं, वृक्ष लगाएं, पर्यावरण को शुद्ध करें।